पीछे तो ये दर्द देता है क्या? जकड़ा जकड़ा लगता है ये। सभी का तो है लोअर बैक में। पेन इधर रहता है क्या? मैं उधर नहीं रहता और नीचे यहाँ पर ऐसे वहाँ रहता है। नंबर छोड़ी एक और छोड़ी छोड़ी करवट लेके लेट जाइए। करवट लेके और किनारे इधर इधर करवट में कर दीजिए ना, एक तरफा लेना है और किनारे है और किनारे ऊपर कमर होगी दोनों हाथ से पकड़िए नीचे छोड़िएगा मत मेरे साथ पीछे लाइए हाथ पीछे लाइए पैर मोड़ते ही रखिए धीरे रहेगा तो एक लंबा सांस लेना है छोड़िएगा मत इसको एक लंबा सांस लीजिए छोड़िए इसको फिसलना नहीं चाहिए एक और नीचे में सीधा लंबा सांस छोड़ेंगे बस फिर उधर और किनारे आइए और किनारे पैर और नजर लंबा सांस सीधा लेट जाइए किनारे रहिए सीधा ही लेटना है किनारे सीधा ही सीधा ही सीधा ही इधर आ जाइए सीधा छोड़ो बीच में लेट जाइए धीरे छोड़ो पैर लगा ये वाला हाथ को यहाँ पकड़िए इसको इधर लंबा सांस ले रहे हैं लंबा सांस लीजिए सीधा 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 इसको सीधा करिए यहाँ पे लाइए दोनों लॉक करिए क्यों नहीं आगे लंबा सांस छोड़िए यहाँ पकड़िए छोड़िए मत इससे धक्का दीजिए चलिए दीजिए धक्का दीजिए पीछे सीधा बैठिए सीधा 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 और चलिए
है।